Assalamualaikum. Today we will make a slime. We need a glue, spoon, ink, glue and ink, water, सरफेक्स और हमें चाहिए एक बाउल. ठीक है, सबसे पहले हम करेंगे इस ग्लू को लेंगे. ठीक है, आप दूसरी भी ले सकते हैं, ख़रीद सकते हैं, छोटी वाली लाजमी नहीं आप ये वाली ले. इसको देखें हमने कितनी ग्लू डाली है, कितनी ग्लू डाली यू कैन सी. देखिए ये देखिए यू कैन सी ये टेप लाइट. फिर हमने इसको मिक्स करना है, सही मिक्स करना है. थोड़ी और ग्लू ले लेते हैं. देन वी टेक दिस मोर ग्लू. देन वी नीड वाटर. जितनी ग्लू है हम उतना सा पानी लेंगे. देख सकते हैं मैं इतना पानी ले रहा हूँ, इतना, बल्कि थोड़ा कम, बल्कि इट इज इनफ. सी इतना पानी. ठीक है, तकरीबन इतना सा पानी हो, इतना. ओके, फिर हम लेंगे अपना सरफेक्स. आप देख सकते हैं मैं कितना डालूंगा. ये देखें इतना सरफेक्स डाल दिया मैंने. ये देखें यू कैन सी इट. हमने इतना सरफेक्स डाल दिया. आई थिंक पानी ज़्यादा हो गया है. पानी ज़्यादा हो गया है. फिर हम इसको सही तरह मिक्स कर देंगे. यू कैन सी. फिर इसमें से हम इसको ग्लू ये इंक लेंगे पॉट में से. फिर यू कैन सी हाउ मैनी टेक द कलर एंड इतना हम डाल देंगे. बाकी हम मिक्स कर देंगे इसको. फिर हमने मिक्स करना सही. हमने इसको मिक्स कर दिया, थोड़ा सा करना है. मिक्स कर दिया. ठीक है, फिर हमने इस पे थोड़ा ये करना है. ये देख लें, इस तरह करना है. ये सी. फिर इस पे हमने ये थोड़ा ये डाला. फिर इसको मिक्स किया. इसे देखिए then we will make a hole and little bit color like that. This see, you can see it. You can see.
mix it very nicely. Then you can see it. We will do it like this. Then we will see what a nice smell. You can see it how well it is. Then it is need some more like that. Then we will like this. Then we will take off the water. अब हम इसका पानी निकालेंगे थोड़ा सा। और ये बहुत अच्छी स्लाइम बनी है, बिल्कुल भी हाथों में चिपक करी। ये तो पुरानी स्लाइम इसलिए है। अब देखिए इसको थोड़ा हम सुखाते हैं। ये भी थोड़ी वाटर ये लिक्विड एरिया है, इसलिए हम इसको अभी ये इस बाद प्रेस करना है। फिर इसको देखिए ये बहुत अच्छी स्लाइम बन गई है। ये देखिए ये बाहर से भी अच्छी स्लाइम बनी है। मैं बहुत ज़्यादा स्लाइम खरीदता हूँ, लेकिन ये ज़्यादा अच्छी बनी है। घर की स्लाइम है। And see, you can see it. ये देखिए, मुझे लगता है इसको थोड़ा और पानी भी निकालना है और मुझे लगता है थोड़ी ग्लू और ऐड करनी। बताऊँ क्यों? इसलिए क्योंकि ये लिक्विड थोड़ा ज़्यादा है। We will take some water. 1 मिनट more. ये इसको यूं कर लिया। इसकी शक्ल पकड़ा जा रहा। देखिए कितने मज़े की ये चीज़ बन गई है। इसको अब मैं ये करूँगा, फिर ये करूँगा। आज की वीडियो लेटेस्ट यही थी बस, और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। शेयर, कमेंट और लाइक ज़रूर कर दो और सब्सक्राइब का बटन तो दबा ही दे। ओके, अल्लाह।